हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह राहुल वाईफाई स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मित्रों, डीआरडीओ एमटीएस भर्ती 2019-20 के सामने खबर लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूं। जैसा कि आपने थंबनेल को रीड किया होगा, देखा होगा कि 1817 पद के लिए 23 जनवरी 2020 लास्ट डेट था ऑनलाइन एप्लीकेशन का एमटीएस के लिए। जैसा कि आप लोग जानते भी होंगे, प्रत्येक वर्ष डीआरडीओ एमटीएस के पदों पर भर्ती निकालता है और 10वीं पास छात्रों के लिए ये सुनहरा मौका भी होता है कि वो इस प्रक्रिया में शामिल हो, भर्ती प्रक्रिया में शामिल हो। और ये मैं आशा करता हूँ 10वीं पास हमारे जो छात्र होंगे उन्होंने इसमें आवेदन किया होगा। तो आपने थंबनेल को पूरा रीड किया होगा, देखा होगा कि आपको ये भी जानने की जो इच्छा आपकी जागृत हो रही होगी कि आखिरकार एग्जाम टायर 1 का कब होगा, क्योंकि आप लोग को पता होना चाहिए कि अब डीआरडीओ के पास केवल भर्ती जो बची है लिखित परीक्षा को लेकर के, ये अब आपके एमटीएस को लेकर के बची है ना। सेप्टेम टेक्निकल या फिर आपका ए एडमिनिस्ट्रेटिव वो परीक्षाएं हो चुकी हैं। अब आपको रिजल्ट को लेकर के है। अब आपको पता होगा कि ऑनलाइन परीक्षा इसमें कराई जाएगी, है ना। ऑनलाइन आपके एग्जाम होंगे और कितने फॉर्म पड़े हैं ये सब आपको जानकारी दी जाएगी इस वीडियो के अंतर्गत। आप अंत तक इस वीडियो में बने रहें, चैनल वीडियो को स्किप मत करिए। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि डीआरडीओ एमटीएस के संबंध में जैसे कोई खबर मिले सीधे आपके तक राहुल वाईफाई चैनल के माध्यम से सबसे पहले नोटिफिकेशन भेजा जा सके। तो मित्रों, आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब बड़ी चीज़ ये है कि आखिरकार कितने फॉर्म पड़े हैं एमटीएस के लिए डीआरडीओ, है ना। अगर बात कर ले पिछले वर्ष की बात कर लिया जाए मित्रों, तो पिछले वर्ष जो है, अब पिछले वर्ष की बात किया जाए तो लगभग 30 लाख पिछले साल आपके फॉर्म पड़े थे डीआरडीओ एमटीएस के लिए। कितने? जी हाँ, 30 लाख फॉर्म पड़े थे पिछले वर्ष। अब 2019-20 की क्या खबर है ये आपको जानना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि 1817 पदों के लिए इस वर्ष भी लाखों छात्रों ने आवेदन किया है। तो जो खबर हमें प्राप्त हो रही है कि ऑलमोस्ट, जी हाँ, 44 लाख कैंडिडेट ने इस भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन किया है। ये बड़ी खबर हमें प्राप्त हो रही है कि ऑलमोस्ट 44 लाख छात्रों ने इस भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन में जो है ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया में आवेदन किया है। 44 लाख इस वर्ष की जो बात किया जाए 1817 पदों के लिए। यानी अगर बात किया जाए तो ऑलमोस्ट 2500 बच्चों से कंपटीशन है एक पद के लिए, है ना। आपको एक सीट के लिए 2500 बच्चों से आपकी प्रतियोगिता है। अब आपको इस तरीके से अपनी तैयारी करनी पड़ेगी कि आप 2500 में से कोई एक बने, कोई एक छात्र 2500 में से लिया जाएगा। जो अभी फॉर्म पड़े हैं उसके हिसाब से एक पद के लिए लगभग 2500 में दावेदारी ठोकी है। और 44 लाख फॉर्म, जैसा कि आप लोग को मैंने बताया, पड़े हैं इसमें भर्ती प्रक्रिया में 1817 पदों के लिए। अब बड़ी चीज़ ये है कि अब आपकी परीक्षा कब कराई जाएगी, है ना। तो जो एग्ज़ाम को लेकर के अभी खबरें मिल रही हैं कि परीक्षा आपका ये जो है सेकेंड वीक, जी हाँ, सेकेंड वीक अप्रैल में कराई जाएगी। क्योंकि आप लोगों को पता होगा मार्च माह में परीक्षा की किसी भी प्रकार की कोई भी संभावना नहीं है। बिकॉज ये आपको पता होना चाहिए कि इस बीच मार्च में अगर बात किया जाए तो मार्च में जो है एसएससी की परीक्षाएं ऑनलाइन वो आयोजित की जाएंगी पूरे देश भर में। इस वजह के नाते सेंटर अवेलेबल ना होने के नाते अब आपकी परीक्षा जो एमटीएस की है वो कब होगी? वो अब आपकी अप्रैल 2020 में होगी। जी हाँ, अप्रैल 2020 में आपकी भर्ती जो है आपके भर्ती एग्जाम होंगे टायर 1 के लिए। अब टायर 1 के सिलेबस को लेकर के भी कुछ हमारे छात्र होंगे जिन्हें अभी सिलेबस के संबंध में कोई जानकारी नहीं मिल पाई हो। मैं सिलेबस आपको बता देता हूं, लेकिन आपके लिए जो बड़ी चीज़ है कि आपकी जो टायर 1 का एग्ज़ाम है वो सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में 2020 में संभावित है। अब सिलेबस क्या है वो भी जान लेना जरूरी है। तो चलिए थोड़े हम सिलेबस पे चर्चा कर लेते हैं। तो सिलेबस की अगर बात किया जाए तो टायर सीबीटी स्क्रीनिंग जो होगी आपकी परीक्षा यहाँ से दे सकते हैं। टायर 1 की जो परीक्षा आपकी होगी यहाँ से दे सकते हैं, जिसमें जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग एबिलिटी, जनरल अवेयरनेस और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर बात किया जाए जनरल इंटेलिजेंस के संबंध में तो जनरल इंटेलिजेंस के जो क्वेश्चन आप लोगों के लिए होंगे मित्रों वो 35 क्वेश्चन होंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन
35 होंगे और मैक्सिमम मार्क जो होगा 35, यानी 1 क्वेश्चन पे 1 मार्क होगा। जनरल अवेयरनेस की क्वेश्चन की बात की जाए तो 30 क्वेश्चन होंगे, वो 30 मार्क के होंगे, 1 क्वेश्चन 1 नंबर। क्वांटा की बात कर लिया जाए तो ये भी आपके 35 क्वेश्चन होंगे, 35 मार्क के। और जो आपको ड्यूरेशन ऑफ टाइम है एग्जाम का वो 90 मिनट है ना। 90 मिनट यानी आपको 90 मिनट में टोटल 100 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। टायर 1 के एग्जाम है। सीबीटी फाइनल सभी आपके सीबीटी एग्जाम होंगे, यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपके टेस्ट होंगे। टायर 2 की बात किया जाए तो उसमें देख सकते हैं आप जनरल साइंस, जनरल मैथ और जनरल इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अभी आपको इसी चीज़ पे ध्यान देना है। और मिनिमम आप देख सकते हैं कितना, द मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क फॉर टायर 1 40% और यूआर यानी अनरिजर्व कैटेगरी ESM और ओबीसी के लिए है। आपको कम से कम 40% नंबर लाना ही लाना होगा, यानी 40 क्वेश्चन आपको सही करने ही करने होंगे, तभी आपके आगे पे विचार किया जाएगा। यानी CBT 2 के लिए आपको जो है आपका एडमिट कार्ड जो है जारी किया जाएगा, यानी आप अगले प्रोसेस के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे। अगर वही बात कर लिया जाए अदर कैंडिडेट यानी SC ST के लिए तो उनके 35% यानी 35 क्वेश्चन उनको जरूर सही करके आना होगा। तो ये आपके सिलेबस के बारे में थोड़ी जानकारी थी। और भी जैसे कोई अपडेट हमें प्राप्त होती है आप तक लाने की हम पूरी कोशिश करेंगे राहुल वाईफाई हिस्ट्री चैनल के माध्यम से। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।